डाइकिन का एक एसी है, थोड़ी देर चलने के बाद कंप्रेसर से साउंड आता है। डाइकिन का एसी थोड़ा चलने के बाद कंप्रेसर से साउंड आता है, क्या प्रॉब्लम है? आज कंप्लीट कंप्रेसर का जो साउंड होता है, आउटडोर से जो साउंड आता है, आज इस टॉपिक पर हम बात करेंगे कि साउंड कहाँ से आता है ना। कोई भी, अगर कोई भी एसी हो, चाहे वो विंडो हो, स्प्लिट हो, किसी भी कंपनी का एसी हो, अगर आउटडोर से साउंड आ रहा है तो प्रॉब्लम सेम होता है, चाहे कोई भी कंपनी का हो। तो ये साउंड कहाँ से आता है, ये हमारे दोस्त ने पूछा, इनका डाइकिन एसी है, तो ये साउंड कहाँ से आता है, चलिए इस टॉपिक पर हम बात कर लेते हैं। उससे पहले बताना चाहूँगा कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे सिलेवन टेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि हमारा आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। तो और भी काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक पर जितने भी हमारे जो प्रैक्टिकल वीडियो हैं, सारे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे, वहाँ से क्लिक करके आप वीडियो को देखिए और सीखिए, क्योंकि बहुत सारे प्रैक्टिकल वीडियो मैं बना रखा हूँ। कंप्रेसर को कैसे रिप्लेस किया जाता है, कौन से फॉल्ट को कैसे फाइंड आउट किया जाता है, कोई भी फॉल्ट को फाइंड आउट करके कैसे उसे सॉल्व किया जाता है, कंप्रेसर रिप्लेस करना, कैपिलरी रिप्लेस करना, फिल्टर रिप्लेस करना, और कैपेसिटर चेंज करना, कैपेसिटर को चेक करना, कंप्रेसर को चेक करना, इस सारे वीडियो मैं प्रैक्टिकल बना रखा हूँ। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके उस वीडियो को देख लीजिए। तो चलिए हम बात करते हैं कि अगर साउंड आता है थोड़ी देर चलने के बाद, एक तो आपको ये देखना है, कभी कभी ऐसा भी होता है कि कंप्रेसर के अंदर से अगर साउंड आ रहा है, कंप्रेसर के इंटरनल में से अगर ऐसा साउंड आ रहा है, तो ये कंप्रेसर ऐसे ख़राब माने जाते हैं। यानी कि थोड़ी देर स्टार्ट हुआ कंप्रेसर, थोड़ी देर सही चला, थोड़ी देर के बाद वो साउंड आ रहा है, तो ऐसे में इस साउंड का जो है कंप्रेसर के अंदर का साउंड नहीं है। आपको ये वेरीफाई करना होगा कि कंप्रेसर के इंटरनल में से साउंड आ रहा है या फिर बाहर से। कभी कभी ऐसा होता है, जो बहुत सारे केस में ऐसा देखा गया है कि साउंड जो आता है ना, वो कॉपर पाइप के वाइब्रेशन से साउंड आता है। कभी कभी होता है कंप्रेसर में कॉपर पाइप टच होता है, जिसकी वजह से वाइब्रेशन की वजह से घर्र करके साउंड आता है। तो ऐसे साउंड को आपको फिक्स कैसे करना है, कॉपर पाइप को आप देखिए, अगर कॉपर पाइप टच है आपस में, कहीं भी आपस में टच है कॉपर पाइप या फिर कंप्रेसर के साथ में टच है, तो उसे थोड़ा सा खींच करके थोड़ा सा दूर करिए उससे। कहीं भी आपस में कॉपर पाइप टच नहीं होना चाहिए। कभी भी आप कंप्रेसर इंस्टॉल कर रहे हों, कंप्रेसर रिप्लेस कर रहे हों या फिर कैपिलरी चेंज कर रहे हों, कॉपर पाइप कहीं लीक है उसे आप रिपेयर कर रहे हों, तो रिपेयर करने के बाद आपको ये देखना है कि कहीं एसी चलने के बाद कॉपर पाइप आपस में टच तो नहीं होगा। कभी कभी ऐसा भी होता है कि आपस में कॉपर पाइप टच होने की वजह से वाइब्रेशन होते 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 क्या होता है कि वहाँ से कॉपर पाइप ही कट जाता है, वहाँ से लीक हो जाता है। अब लीक होने की वजह से नुकसान कितना बड़ा हुआ, पूरा रेफ्रिजरेंट जो है निकल जाता है, और वहाँ से जो फिर से हमें गैस चार्जिंग करना पड़ता है। तो ये तो यूजर का एसी होता है, इनका नुकसान होता है। तो कभी भी जब आप काम कर रहे हो आउटडोर में, तो आपको ये देखना है, अगर साउंड आ रहा है, मानिए कि आपने एसी नहीं खोला है, फिर भी अगर आप साउंड सुन पा रहे हैं, तो आपको खोल करके आपको चला करके देखना है कि साउंड कहाँ से आ रहा है। अगर कॉपर पाइप का वाइब्रेशन है, ज़्यादातर केस में यही देखा जाता है कि कॉपर पाइप का वाइब्रेशन होता है, जिसकी वजह से साउंड आता है। अगर कंप्रेसर के इंटरनल में से साउंड आ रहा है, तो ऐसे कंप्रेसर ख़राब माने जाएंगे। कंप्रेसर ख़राब होता है ऐसा, क्योंकि जब कंप्रेसर के अंदर से साउंड आएगा, यानी कि उसका कोई भी स्पेयर पार्ट कट चुका है, ख़राब हो चुका है, जिसकी वजह से कंप्रेसर के इंटरनल में से साउंड आ रहा है। तो ऐसे में क्या होगा कि कंप्रेसर हीटअप होगा, एम्पियर ज़्यादा लेगा, यही प्रॉब्लम आएगा उसमें। तो ऐसे में हमें क्या करना, चेक करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कंप्रेसर के इंटरनल। सीधी सी बात है, कंप्रेसर के इंटरनल में से साउंड आ रहा है तो कंप्रेसर को रिप्लेस करिए, क्योंकि वो एम्पियर बढ़ाएगा और अच्छे से काम नहीं करेगा, कूलिंग सही से नहीं देगा, एम्पियर बढ़ेगा, कंप्रेसर ओवरहीट होकर के ट्रिप होगा। तो ऐसे में कंप्रेसर को रिप्लेस कर देना चाहिए। और आपको देखें कि अगर कॉपर पाइप का वाइब्रेशन है या फिर कहीं बॉडी टच हो रहा है कंप्रेसर का, जिससे साउंड आ रहा है, या फिर कभी कभी होता है बाहरी हिस्से में जो स्क्रू ढीला होता है, जब उसका टॉप कवर हम फ्रंट कवर साइड कवर बंद करते हैं ना, तो वहाँ से ढीला रह जाता है, जिसके वजह से ऐसे से आपस में वाइब्रेशन होता है उसके बॉडी का जो जो कवर होता है। तो अगर कवर का वाइब्रेशन है तो भी आप स्क्रू को टाइट करेंगे। बाहर से इसमें देखें,
तरीका क्या है चेक करने का? सबसे पहले आउटडोर के पास जाएंगे, चल रहा है, साउंड आ रहा है, तो हाथ यहाँ पर रखिए, इसको ड्राइवर से दबाइए, यहाँ पर सामने से दबाइए, इधर से दबाइए, तो देखिए वो साउंड बंद कहाँ से हो रहा है। जिधर से साउंड बंद हो रहा है तो समझ जाइए कि कहीं ना कहीं बॉडी इसका जो ढीला है, वहाँ से स्क्रू को टाइट करें। स्क्रू टाइट करेंगे तो वो जो वाइब्रेशन है, जो बाहर का वाइब्रेशन है, ये ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अंदर कॉपर पाइप अगर वाइब्रेशन कर रहा है तो ये बंद नहीं होगा। उसके लिए आपको एसी को खोल करके कॉपर पाइप को थोड़ा सा दूर करना पड़ेगा, तभी ये वाइब्रेशन ख़त्म होगा, तभी साउंड ख़त्म होगा। तो एसी में बस यही साउंड है और कुछ भी नहीं है। कंप्रेसर के अंदर के साउंड है तो ख़राब है कंप्रेसर, अगर बाहर का साउंड है तो उसे फिक्स करिए, है ना। और उसमें है क्या, कैपेसिटर लगा होता है। अगर इन्वर्टर एसी है तो पीसीबी लगा है, तो पीसीबी में से, कैपेसिटर में से साउंड तो आएगा नहीं। फैन मोटर लगा है तो फैन मोटर का साउंड होगा, तो फैन मोटर का अलग साउंड होता है, कंप्रेसर का अलग साउंड होता है, और फैन मोटर का अलग साउंड होता है। तो फैन मोटर का जो है, अगर बेरिंग अगर ख़राब होता है तो चर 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 करके जैसे उसमें से साउंड आता है, तो ऐसे में अगर होता है तो समझिए कि जो उसका बेरिंग है मोटर का वो ख़राब है, चरचराहट की आवाज़ आती है। तो बेरिंग ख़राब होने की वजह से ऐसा होता है। तो बेरिंग को अगर बेरिंग चेंज नहीं करते हैं तो कंप्रेसर मोटर हीटअप होकर के बंद हो जाता है। हीटअप होकर के या तो उसका जो वाइंडिंग है वो जल जाएगा, या तो हीटअप होकर के ट्रिप होगा, बंद होगा, या तो उसके अंदर का वायर जल जाएगा। तो अगर ऐसा चरचराहट का आवाज़ आ रहा है फैन मोटर से, तो फैन मोटर का जो बेरिंग है उसे चेंज कर देना चाहिए। तो ये छोटा सा वीडियो था, छोटी सी जानकारी थी। मुझे लगता है कि वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। लास्ट में बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। तो आज के लिए बस इतना ही था। अगली वीडियो में फिर जल्दी मिलते हैं नए टॉपिक के साथ।